ये है सिद्धार्थ सोनी। अब ये अनबॉक्सिंग करके दिखाएगा ट्रीट की। ये है ब्रिटानिया ट्रीट। इसकी अनबॉक्सिंग होगी, कैसा ट्रीट निकलता है देखो। सिद्धार्थ सोनी आपने कहाँ से लिया? और ये खुल गया है। ये 40 सेकंड लगा दिए इन्होंने खोलने में, पर खुल नहीं पा रहा है। पूरा डब्बा ही निकालना पड़ेगा। ये होगा इसकी अनबॉक्सिंग। यूट्यूबर जैसी एक्टिंग कर लो, पर हम यूट्यूबर है नहीं। और ये ट्रीट आ गया है और ये आपके लिए। सबसे पहले आप किसको खिलाओगे? सबसे पहले खुद ही खाएगा। वेरी गुड। कैसा टेस्ट है इसका?